बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज हम जा रहे हैं लाहौर से रावलपिंडी। लाहौर से रावलपिंडी जाने के लिए लाहौर रेलवे स्टेशन पे पहुंच चुके हैं हम। ये सामने आपको तारीखी बिल्डिंग नज़र आ रही है लाहौर रेलवे स्टेशन की। ये इस तरफ भी देखें तो ये सामने जो है ना रिजर्वेशन आसवी है, ये पार्किंग है इस तरफ। और ये पूरी स्टेशन की बिल्डिंग है, बड़े खूबसूरत पुराने स्टाइल में बनी हुई है, लाल कलर की सुर्ख कलर की ईंटों की। अच्छा, ये दो ऊपर मीनार हैं, इस पर घड़ियाल लगे हुए हैं। हमने सेलेक्ट किया है रावल एक्सप्रेस को, जो कि एक प्राइवेट उसके तहत चलती है, NCS प्राइवेट लिमिटेड के तहत चलती है। रावल एक्सप्रेस जो है वो इसका लाहौर से निकलने का टाइम है रात को 12:30 बजे का, और पिंडी ये पहुंचती है जी तकरीबन जो है वो 4:45 या 5 बजे ये जो है ना रावलपिंडी पहुंच जाती है। तो आज हमारा सफ़र है जी रावल एक्सप्रेस में। रावल एक्सप्रेस में हमारा सफ़र है इंशाअल्लाह ताला 12:30 बजे जो है ना ये ट्रेन आएगी। अभी तकरीबन घंटा बाकी है। हमने कहा तो आपको स्टेशन दिखा दें। ये स्टेशन की पार्किंग वगैरह है, ये सारी ये पूरा स्टेशन है, यानी बहुत बड़ी बिल्डिंग है। पाकिस्तान रेलवे का हेड क्वार्टर जो है वो यहीं पर है। आगे स्टेशन पे चलते हैं, वहाँ आपको दिखाते हैं। ये स्टेशन के अंदर आ चुके हैं हम। ये सामने ट्रेनों के नाम आ रहे हैं, लगे हुए, सामने बोर्ड लगा हुआ है, इसको लिखा हुआ आ रहा है डाउन लासानी एक्सप्रेस आ रही है, मतवक्का 9:30 बजे री टाइम हुआ है। डाउन नारोवाल अल्लामा, डाउन अल्लामा इकबाल है। अब शाह हुसैन एक्सप्रेस आ रही है। अच्छा, उसके बाद जी मियाँ वाली एक्सप्रेस है, जो अल्लामा इकबाल की तस्वीर लगी हुई है, उस तरफ कायद आज़म की तस्वीर लगी हुई है। ये यहाँ ATM मशीन है, वहाँ सारा वेटिंग एरिया। ये प्लेटफॉर्म टिकट आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ किलोमीटर भी लिखा हुआ, श्रीनगर 427 किलोमीटर, जम्मू कश्मीर 166, और ये लेह जो है 831 किलोमीटर है लेह। ये अभी हम रेलवे स्टेशन पे दाखिल हो रहे हैं। ये ट्रेन आगे खड़ी हो चुकी है। ये प्लेटफॉर्म नंबर 2 है। प्लेटफॉर्म 2 के ऊपर जो है वो ट्रेन आ चुकी है रावल एक्सप्रेस की। सफाई वगैरह भी साथ के साथ चल रही है। और जो है ये रावल एक्सप्रेस अभी प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे खड़ी हुई है। तकरीबन 11 बजने में 5 मिनट अभी बाकी हैं। ये सारे ही ये ऊपर इन्होंने अल्लाह के नाम लिखे हुए हैं। इसके अंदर तो आर्च के अंदर जो है, ठीक है, कस्टमर पैसेंजर फैसिलिटेशन सेंटर है। ये आगे भी नाम लिखे हुए हैं। और ये प्लेटफॉर्म नंबर 2 है। ये भी रावल एक्सप्रेस है, ये जाएगी पिंडी। अच्छा, अगर हम इसकी वो देखें सीटिंग कैपेसिटी वगैरह, तो अच्छी सीटिंग कैपेसिटी है इसके अंदर। अच्छी सीटिंग कैपेसिटी है। और ये इस तरीके से है, यहाँ भी ऐसे ही है, इस तरीके से। तो इंशाल्लाह ये रावल एक्सप्रेस का नाम सफ़र होगा। ये तकरीबन जो है वो 12:30 जो बजे जो है वो सफ़र ही हमारा शुरू होगा रावल एक्सप्रेस में। और तकरीबन 5 बजे जो है ये रावलपिंडी पहुंचेगी। और नॉन स्टॉप ट्रेन है, ये लाहौर से चलेगी और सीधी जो है ना वो रावलपिंडी रुकेगी, कहीं भी इसका स्टॉप नहीं होगा। ये यहाँ से देखें जी बाहर जाने का रास्ता भी है। आगे एक पुल बना हुआ है, पेडेस्ट्रियन ब्रिज बना हुआ है, उस तरफ भी पेडेस्ट्रियन ब्रिज है। अच्छा, पूरी जो बिल्डिंग है इसके ऊपर जो है ना, यहाँ जो रेलवे स्टेशन है इसके ऊपर जो है छत है। ये यानी कि बहुत अच्छी, यानी कि इसके वो है कि छत की फैसिलिटी यहाँ पर मौजूद है। ये पूरे रेलवे स्टेशन की जो बिल्डिंग है, यानी कि जहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी होती हैं प्लेटफॉर्म, उसके ऊपर जो है छत है। ये देखें यहाँ पर छत है, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की लाइटिंग है। तो क्यों ना हो, क्योंकि ये पाकिस्तान रेलवे का हेड क्वार्टर जो है वो लाहौर रेलवे स्टेशन के ऊपर है। लाहौर रेलवे स्टेशन जो है वो पाकिस्तान का बड़ा रेलवे स्टेशन में इसका शुमार होता है।
क्योंकि ये हेडक्वार्टर है रेलवे का। यानी आप बिल्डिंग देखें, एक लाल ईंटों से इसकी जो है वो बिल्डिंग की बनाई गई है। देखें कितनी ज़बरदस्त, इसमें टाइल्स वगैरह भी लगाई गई हैं। तो इस तरीके से यहाँ से अगर हम ट्रेन को देखें, ये उसके बाद प्लेटफॉर्म नंबर 2, ये हम खड़े हुए 2 पे, ये सामने लिखा 2। उसके बाद 3, 4, 5, 6, 7, 8 तक मेरे ख्याल से प्लेटफॉर्म है, 8 तक। ठीक है, यहाँ पर ये सारे हैं, जेंट्स टॉयलेट है, लेडीज टॉयलेट, कैंटीन बनी हुई है। इस तरीके से सारा कुछ है। ये कैंटीन है, आगे भी कैंटीन है, इस तरफ भी कैंटीन है, ये सारी कैंटीन बनी है। ठीक है जी, आज का व्लॉग हमारा यहीं से लाहौर रेलवे स्टेशन से प्लेटफॉर्म नंबर 2 से हम साइन ऑफ करते हैं। अभी अपने और अपने गिरदनवा के लोगों का खूब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।